आज प्रबल वर्षा नहीं 11 जिला को येलो अलर्ट जारी करा जायछि। 19 ରୁ 22 मध्य उपजिबारे जलबंदी समस्या। लघुचाप प्रभाव में सारा राज्य में जारी रही वर्षा। लघुचापटी एवं उत्तर ओडिशा उपकूल दे झारखंड एवं मध्य प्रदेश मुहां होइछि। प्रभाव में आसंता 2 दिन जाए उपकूल और अभ्यंतरीय ओडिशार 7 जिला को ऑरेंज अलर्ट जारी करिछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। आज प्रबल वर्षा नहीं 11 जिला को येलो अलर्ट जारी कराଯାଇଛି। सुंदरगढ़, देवगढ़, झारसुगुड़ा, संबलपुर, बरगढ़, सोनपुर, बलांगीर एवं नुआपड़ा प्रबल अति प्रबल वर्षा हो पारे। 19 तारिख ठारू पुणी बढ़ी पारे वर्षा परिमाण। 20 भीषण वर्षा नहीं दक्षिण ओडिशा को ऑरेंज अलर्ट जारी कराଯାଇଛି। अधिकांश स्थान में 200 मिलीमीटर पर्यंत वर्षा नहीं सतर्कता जारी कराଯାଇଛି। लगान वर्षा द्वारा बन्या स्थिति सृष्टि हो पारे। 19 ରୁ 22 पर्यंत उपजिबारे जलबंदी समस्या। आपण जदि आम चैनल को सब्सक्राइब करना तेबे लाइक शेयर सब्सक्राइब करी बेल आइकन को दबाई दियंतु।